नमस्कार दोस्तों, मैं डॉक्टर गोपाल लोहिया, होम्योपैथ, एक्यूपंक्चरिस्ट एंड बैच फ्लोर थेरेपिस्ट। आज का सब्जेक्ट है ग्राइंडिंग ऑफ टीथ। थोड़े कम लोग बीमार पड़ते इससे, वैसे भी बीमारी नहीं मानी जाएगी, ये एक लक्षण है। इसको अंग्रेजी में ब्रुक्सिज्म भी बोलते हैं। तो आज मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूँ ब्रुक्सिज्म के कॉजेज़ क्या है, इसके इफ़ेक्ट क्या होते हैं, इसकी मैनेजमेंट क्या है, होम्योपैथिक मेडिसिन्स क्या है, बैच फ्लावर मेडिसिन्स क्या है, और आप बिना मेडिसिन के भी इसको कैसे मैनेज कर सकते हो, इसके बारे में मैं आपको बताने वाला हूँ। तो आइए शुरू करते हैं। ब्रुक्सिज्म से होता क्या है? ब्रुक्सिज्म से हमारी जो चेविंग मसल्स है, जॉ के मसल्स से, उसमें पेन होता है, कभी कभी स्टिफनेस भी हो जाता है। हम खाना खाते हैं उस वक्त बहुत दर्द होता है, चबाने का भी हमें जब दिक्कत होने लगती है तो समझना चाहिए कि शायद हमें ब्रुक्सिज्म की ग्राइंडिंग ऑफ टीथ की तकलीफ़ है। कभी कभी TMJ में भी पेन होता है, टेम्पोरोमैंडिबुलर जॉइंट में भी पेन हो जाता है। तो आइए देखते हैं इसके कारण क्या क्या है। जैसे कारण में बहुत सारे लोगों में इसका कारण नर्वस टेंशन है, कभी एंगर है, पेन है, फ्रस्ट्रेशन है, और हार्मोनल चेंजेस भी एक वन ऑफ द रीज़न इसमें से हो सकता है। कॉमनली ये होता कौन से लोगों में है? जो लोग ज़्यादा एग्रेसिव होते हैं, गुस्सा जल्दी आता है, जो ज़्यादा हरीड रहते हैं, वरीड रहते हैं, या कॉम्पिटिटिव रहते हैं, उनको हमेशा आगे आगे ही रहने का होता है। तो इन लोगों को स्ट्रेस तैयार हो जाता है एक दिमाग में, और उस स्ट्रेस की वजह से भी वो हो सकता है। या फिर कुछ इमोशंस हम जब सप्रेस कर देते हैं तो भी ब्रुक्सिज्म, ग्राइंडिंग ऑफ टीथ हो सकता है। डायग्नोसिस डेंटिस्ट ही इसका अच्छी तरह डायग्नोसिस कर सकते हैं। टीथ की लेवलिंग या टीथ जब घिस जाते हैं एक पर्टिकुलर वे में, तब डेंटिस्ट ये डायग्नोसिस करते हैं। या फिर हमें हमारे आजू बाजू में जो सोते हैं, बगल में जो सोते हैं, वो लोग बोलते हैं कि अरे तुम दांत बहुत किटकिटाते हो, दांत बहुत घिसते रहते हो, दांत बहुत ग्राइंड करते रहते हो। तब हमें ये समझ में आता है कि हमें ये तकलीफ़ है। तो मैनेजमेंट के लिए डेंटिस्ट पहला जो सजेस्ट करते हैं वो माउथ गार्ड, क्योंकि दवा लेंगे या आप और भी कुछ इलाज कराएंगे तो उसे थोड़ा समय लगता है। तब तक आपके दांत और ख़राब न हो, आपके जॉइंट में और तकलीफ़ न हो, आपके मसल्स में और पेन न हो, इसलिए माउथ गार्ड देते हैं। उसे आपको रात को पहन के सोना है। कभी कभी किसी को दिन में भी ग्राइंडिंग की आदत होती है, तो वे लोग माउथ गार्ड दिन में भी पहन सकते हैं। सेकंड जो बहुत इम्पोर्टेंट मैनेजमेंट है वो स्ट्रेस मैनेजमेंट, एंग्जाइटी मैनेजमेंट। तो पहले तो आपको समझना है स्ट्रेस क्या चीज़ का स्ट्रेस है, और फिर अगर आपको समझ में आता है तो अगर आप कम कर सकते हो तो स्ट्रेस को कम कर दीजिए। अगर नहीं होता है तो उसका इफ़ेक्ट हम लोग मिनिमाइज़ कर सकते हैं योगा या मेडिटेशन करके। एक सिंपल टेक्निक मैं आपको बताता हूँ कि जो आप अभी तुरंत वीडियो देखने के तुरंत बाद ही शुरू कर सकते हैं। आप एक कोई भी कंफर्टेबल पोजीशन में बैठ जाइए, आंखें बंद करिए। बंद करने के बाद थोड़ी गहरी सांस लीजिए 4-5 बार, तो आपका माइंड थोड़ा स्टेबल हो जाएगा। फिर आप फोकस करिए आपके ये मसल्स के ऊपर कि आंखें बंद करके आपको सोचना है कि माय जॉ मसल्स आर रिलैक्सिंग। मेरे ये जो मसल्स है, जबड़े के मसल्स, ये पूरे शिथिल हो रहे, ये पूरे रिलैक्स हो रहे, इनमें का पूरा टेंशन ख़त्म हो रहा है। और इस तरह से आपको तुरंत ही फीलिंग होगा कि कुछ तो यहाँ पे रिलैक्स हो गया है। और वही जो आंखें बंद करके जो आप कर रहे हैं, वही प्रक्रिया आप सर
के लिए, मन के लिए, गले के लिए, पेट के लिए या अदर पार्ट्स ऑफ द बॉडी भी अगर आपको कहीं और स्ट्रेस आता होगा तो वहाँ पर भी कर सकते हैं। यू कैन एक्सटेंड दिस प्रोसेस फॉर 15 मिनट्स 20 मिनट्स, आपके ऊपर निर्भर करता है, आप कितना उसको कंटिन्यू कर सकते हो। ये बहुत ही इफ़ेक्टिव और बेहतरीन तरीका है। ये सिर्फ जॉ के लिए भी नहीं है, और भी आप कुछ भी इसे ब्लड प्रेशर भी ठीक कर सकते हो, आप शुगर भी ठीक कर सकते हो। बहुत सारी बीमारियां है स्ट्रेस रिलेटेड, वो ये क्रिया से, ये ध्यान की ये प्रक्रिया से आप इसे ठीक कर सकते हो। फिर देखते हैं होम्योपैथिक मेडिसिन्स। होम्योपैथिक ट्रीटमेंट, यहाँ पर मैंने सिर्फ दवाई के नाम आपको बताना है। आपको अगर ये यूज़ करनी है तो आप कोई भी होम्योपैथिक डॉक्टर के पास से सलाह ले सकते हैं। पहले तो आपको क्या करना है, डॉक्टर के पास जाके आपका कॉन्स्टिट्यूशनल दवाई क्या है वो सर्च करना है। मतलब आपकी पूरी हिस्ट्री वो पूछेंगे और उस हिस्ट्री के आधार पर आपके लिए एक अच्छा सा मेडिसिन देंगे, ताकि वो मेडिसिन आपका ये ग्राइंडिंग ऑफ टीथ तो जाएगा ही उससे, लेकिन और भी बीमारियां जिससे आप सफ़र कर रहे हो वो भी चली जाएगी। कुछ मेडिसिन के नाम मैं आपको यहाँ बता रहा हूँ। अगर गुस्सा होने के बाद में, बार बार गुस्सा होने के बाद अगर ग्राइंडिंग होता है तो उसका एगेरिकस एक अच्छा मेडिसिन है। प्राय बच्चों में ग्राइंडिंग ऑफ टीथ वर्म्स की वजह से होता है, ये कॉमनेस्ट कॉज है। तो सीना ये बहुत ही बेहतरीन मेडिसिन है। इसे आप 4-4 गोली दिन में 3 बार 1 से 2 महीने तक दे सकते हो। फिर है सप्रेशन ऑफ द इमोशंस। मन के स्तर पर अगर कुछ होता है और उससे रिलेटेड अगर ये है तो इग्निशिया बहुत ही बढ़िया दवाई है। मेंसेस के पहले, बाद में, उस वक्त अगर होता है तो उसकी वेरेट्रम एल्बम भी बहुत अच्छी दवाई है। नींद के दौरान अगर होता है तो ट्यूबरक्यूलिनम और लाइकोपोडियम ये दवाइयाँ है। अपने मर्जी से दवाइयाँ नहीं लेना है, डॉक्टर को पूछ के ही लेना है। बैच फ्लोर मेडिसिन बता रहा हूँ। बैच फ्लोर मेडिसिन आप अपनी मर्जी से ले सकते हो, इसके लिए डॉक्टर को ज़्यादा पूछने की ज़रूरत नहीं है। तो आइए देखते हैं बैच फ्लोर मेडिसिन। मैं जो ट्रीटमेंट देता हूँ ग्राइंडिंग ऑफ टीथ के लिए, पहले मैं एग्रीमनी दे देता हूँ। इसे 2-2 बूंद दिन में 3 बार 5 दिन के लिए। एग्रीमनी देने के बाद क्या होता है कि आपके मन में नोविंगली अननोविंगली अगर कुछ स्ट्रेस है तो वो बाहर निकल के आता है, और आप उसके बारे में डॉक्टर को भी बता सकते हो और आप खुद भी जान जाते हो कि मुझे ये स्ट्रेस है। और उसके बाद कुछ दवाइयाँ हैं जैसे हॉली, वर्वेन, वीलो एंड चेरी प्लम। ये चारों दवाइयों को मिक्स करके उसकी 8-8 बूंद दिन में 3 बार महीने या 2 महीने लेंगे तो आपको काफ़ी फ़र्क पड़ जाता है। अगर आपको और भी कोई इमोशंस दिखती है तो उस हिसाब से आप मेडिसिन का चयन कर सकते हो और वो ऐड कर सकते हैं इस कॉम्बिनेशन में। तो इसमें जो हॉली मेडिसिन है ये आपका एग्रेशन, जो गुस्सा है वो कंट्रोल करेगा, और उसके बाद वर्वेन जो है ये आपके हाइपर एक्टिविटी कंट्रोल करता है। आपको जो ये करना है वो करना है, बहुत सारी चीज़ें एक साथ करके आपको जो स्ट्रेस होता है उसको वर्वेन कम करता है। उसके बाद वीलो ये कड़वाहट कम करने का काम करती है, और लास्ट मेडिसिन जो चेरी प्लम है वो अपनी भावनाओं पर नियंत्रण रखता है। आपको बताता है, वो आपको सिखाता है चेरी प्लम की भावनाओं के ऊपर कैसे नियंत्रण रखा जाता है। तो ये जो बैच फ्लोर का फॉर्मूला है आप इसे घर पर ट्राई कर सकते हो। ये दवाइयाँ कोई भी होम्योपैथिक स्टोर पर या 1 mg पर ऑनलाइन मिलती है, तो आप मंगाइए और शुरू करिए। तो ब्रुक्सिज्म ग्राइंडिंग ऑफ टीथ के बारे में आज बस इतना ही। थैंक यू वेरी मच।